गरीबी में कोई इज्जत नहीं होती। मैं एक अमीर आदमी हूं और मैं गरीब आदमी था, और मैं दोबारा कभी गरीब नहीं होना चाहता। क्योंकि अमीर आदमी होने के नाते जब मुझे अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करना होता है तो मैं एक लिमोजीन में जाता हूं, $2000 का ये सूट पहनकर और $40,000 की ये सोने की घड़ी पहनकर। पेंट लावा मोटे तिखे सी जावा शहर दे पैरां च बलैसी पिंडा टकदी ड्रिप आ बराई है नी मित्रा को शाय केड़ी दस बिलो ऐसी।